रितेश जी आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। मोहब्बत में कभी कोई जबरदस्ती नहीं होती। रितेश जी कि मोहब्बत में कभी कोई जबरदस्ती नहीं होती। जब तुम्हारी जी चाहे तुम बस मेरे हो जाना। रितेश जी जब तुम्हारा जी चाहे तुम बस मेरा हो जाना। जिसे देखकर मैं दीवाना मदहोश हो जाए, कि जिसे देखकर मैं दीवाना मदहोश हो जाए, कुछ ऐसा ही प्यार भरा एहसास हो तो। रितेश जी कुछ ऐसा ही प्यार भरा एहसास हो तो, एहसास हो।